ये देखें जी, ये माशाल्लाह मेरे फार्म में कुछ नए मेहमान आए हैं। ठीक है, ये 3 बच्चे ये हैं, 2 बच्चे ये हैं। ठीक है, ये देखें। और ये मादी है, देखें कैसी मादी है। ये देसी और कजले का क्रॉस है, प्योर कजला और प्योर देसी इसका क्रॉस है। ये जितने बाकी सब ये देसी हैं। ये देखें, ये आपके सामने। ये मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ इस मादी का। ये देखें क्या कर रही है, कितनी प्यारी है। ये देखें कितनी खूबसूरत है।